अरे अरे बाप रे, आज तो इस घटिया बैग को फेंक देती हूँ। अरे माई रे माई, ये क्या? उस चुड़ैल ने आखिर उस डस्टबिन में वो बैग क्यों फेंक दिया? अरे अरे बाप रे बाप, ये क्या? इसमें तो इतने सारे फोन पड़े हैं और इस फोन की तो बस स्क्रीन टूटी हुई है। चलो जल्दी से इसकी टूटी हुई स्क्रीन निकाल देती हूँ और इस गैजेट की मदद से नई स्क्रीन लगा देती हूँ। दोस्तों बस देखते रहिए कैसे मैं सिर्फ 1 मिनट में इस पर नई स्क्रीन लगाती हूँ, क्योंकि इस काम में मैं प्रोफेशनल हूँ और मेरा इस काम में 50 साल का तजुर्बा है। अरे बाप रे बाप, दोस्तों देखो आखिरकार मैंने इस फोन पर नई स्क्रीन लगा दी। अब ये एकदम नया जैसा लग रहा है। इस स्क्रीन पर पानी का कोई असर नहीं होता, क्योंकि ये पूरी तरह वाटर प्रूफ है और तो और ये बुलेट प्रूफ भी है जो कभी नहीं टूटेगी।